सो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल एक ऑडियोलॉजिस्ट में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी अलग होने वाला है क्योंकि आज हम पहली बार करने जा रहे हैं एक अलग किस्म के एक्सपेरिमेंट, जो कि ये आप देख रहे हैं गेमिंग लैपटॉप है। तो जाहिर सी बात है एक लैपटॉप के अंदर बहुत ही छोटा ड्राइवर लगा हुआ होते हैं, तो उस हिसाब से एज एक्सपेक्टेड हम उतना भी ज़्यादा इससे वो चीज़ एक्सपेक्ट नहीं कर सकती कि इमर्सिव ऑडियो एक्सपीरियंस हमें सुनने को मिले। फिर भी एक गेमिंग लैपटॉप नॉर्मल लैपटॉप के मुकाबले काफ़ी महंगे आते हैं, तो इसलिए हम आपको यही सुनाने वाले कि एक गेमिंग लैपटॉप के अंदर किस तरह के ऑडियो आउटपुट हमें सुनने को मिलते हैं। एंड यहाँ पर आप लोग को एक चीज बताना चाहूंगा, आप देख रहे हैं जो नमाई के बेसिकली एमएसआई की तरफ से आता है इनबिल्ट ऑडियो इक्वलाइजर, यहाँ पर सॉफ्टवेयर। तो इसका वॉल्यूम भी मैं बढ़ा देता हूँ और आपको एक चीज दिखा देता हूँ। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं जो लैपटॉप का इनबिल्ट ऑडियो वॉल्यूम है या फिर गेन वो भी फुल है। तो कुछ सॉन्ग मैं प्ले करने वाला हूँ। दोस्तों प्लीज प्लग इन योर हेडफोन्स। ठीक है, वैसे भी उतना बढ़िया सुनने को आपको नहीं मिलेगा, तो आपका काम चल जाएगा। सोनी एटमॉस्फेयर सॉरी, फिर से गलती हुई है। तो दोस्तों जैसे कि आपने सुना एंड मेरा जो एक्सपीरियंस है अगर आप लोगों के साथ शेयर करूँ तो ठीक ठाक है। वैसे भी कोई इमर्सिव ऑडियो एक्सपीरियंस तो आपको सुनने को नहीं मिलेगा। ये एक्सपेक्टेशन होना ही नहीं चाहिए, बहुत बुरी चीज़ है क्योंकि एक लैपटॉप के अंदर आपको उसी तरीके का ऑडियो एक्सपीरियंस कभी भी सुनने को नहीं मिलेगा। चाहे कोई भी ब्रांड आपको जितना मर्जी हो पब्लिसिटी करे हमारे लैपटॉप के अंदर हाई रेस है वो है बट नहीं मिलने वाला है। तो ठीक ठाक आपका काम चल जाएगा। अगर आप बहुत ज़्यादा यहाँ पर एडिटिंग वगैरह करते हो जैसे कि मैं करता हूँ, तो इसलिए मेरे को स्टूडियो मोटर स्पीकर का जरूरत पड़ता है, वो मेरे पास फिलहाल के लिए मौजूद नहीं है, तो इसमें होम थिएटर की यूज़ कर लेता हूँ कभी कभार। तो दोस्तों यही था एक अलग किस्म का एक्सपेरिमेंट। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो फिर डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब, प्रेस द ऑल नोटिफिकेशन फॉर गेटिंग मोर एक्सक्लूसिव अपडेट्स। तो जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिएगा। सो जय हिंद।